हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू दिस वर्ल्डली आर्ट वर्कशॉप. मैं हूं जसनूर एंड इसमें आई विल बी टीचिंग यू वेरियस फैक्टर्स, वेरियस थिंग्स, वेरियस एलिमेंट्स ऑफ वर्ल्डली आर्ट. एंड हम लोग स्टार्ट करेंगे पहले बेसिक शेप से, बेसिक चीज़ें जो आपको आनी ही चाहिए. इन्हीं से पूरा आर्ट बनता है. दिस इज़ वेरी ईजी, बट द थिंग इज़ कि यू कैन बी वेरी क्रिएटिव विद दिस. एंड एक बार आप इसकी जो एलिमेंट्स हैं उनको लर्न कर लेंगे तो आप कोई भी सीन क्रिएट कर सकते हैं, डिपिक्ट कर सकते हैं. And you can use it at various mediums and everything. जिनके बारे में हम बात करेंगे in the coming days. For now, let us start making the basic shapes. So one is of course a dot. You should be able to make proper dots. And I'm using a black sketch pen. Nothing else in this. Then triangles. क्योंकि अगर आपने वर्ल्डली आर्ट देखी है तो it's made from triangles only. All the figures includes triangles. And this is tribal art form. So you keep practicing. Then we'll make the opposite side also. And you can practice these shapes a little more than me. I'm just showing a demo. Then of course cross, क्योंकि cross बहुत important है. As we move, you will see crosses are the bases. Curves. You should practice some lines also. So these are few of the basic shapes. Now then, आपने देखा होगा human figures are what we try to depict the most. Then we make animals, we make birds. So males and females बनाएंगे सबसे पहले. So we'll have to make these. If you're having problem directly making sketch pen, you can start initially with the pencil. So ये cross करके इस तरीके से हम बना लेंगे. Then for hands, legs, we usually use lines. You can put dots. इसीलिए हमने basic elements में dot किया था to depict the joints over here. You don't have to use a scale. This is the face part. Face has to be a circle. And slowly when you keep making, you will be able to make. And this has to be all shaded. वर्ली हमेशा shaded होती है. कुछ में हम लोग lines भी use करते हैं, but वो later on use करेंगे. अभी we will just be shading it completely. As you can see, I'm shading it. You can use marker to make it. I will be using sketch pens throughout. And usually हम black ही use करते हैं या फिर white से भी बनाते हैं, like black background पे white से बना सकते हैं. कलरफुल हम लोग नहीं बनाते हैं बिकॉज दैट इज नॉट द एग्जैक्ट ट्राइबल आर्ट फॉर्म. ट्राइब्स में इतने कलर्स नहीं थे, ब्लैक एंड व्हाइट इस तरह के कुछ ब्लैक ही ज्यादा अवेलेबल होता था, चारकोल एंड ऑल दीज थिंग्स. सो दैट्स व्हाई इट्स मेक मेड लाइक दिस. सो यू कैन सी आई हैव शेडेड दिस पार्ट एंड देन फॉर द लेग पार्ट आई एम सिंपली मेकिंग इट लाइक दिस जॉइंट्स. एंड आप चाहें तो इसके नीचे लेग्स भी इस तरह से बना सकते हैं छोटे. इफ नॉट यू कैन जस्ट स्किप ऑन टू दैट. There is nothing wrong in any art form, that you have to remember. So whatever you are more comfortable with, but this is the basic how you can make a male. Then next is how you can make a female or an old man. So let us do that also. Female के अंदर इसमें क्या difference आपको लग रहा है? One is hand postures. We have changed hand postures. Of course, males and females दोनों में आ सकते हैं. But just ये face के ऊपर जो हमने एक bun बना दिया है, that is depicting it. I hope it is clearly visible. Yes. So again, we will make the same way. पहले cross करेंगे, then the two triangles. Size depends on to you. Slowly with time, you will be able to make equal size of this triangle, because lower and upper body का थोड़ा proportion रखना जरूरी है. हल्का फुल्का difference चलता है, not a problem. But बहुत major होगा तो it is visible. Then in this. फेस पार्ट मैंने थोड़ा इसको बड़ा बनाया है टू शो इट. एंड ये इसका बन पार्ट, अगेन दिस हैज टू बी शेडेड. द बन पार्ट विल ऑल्सो बी शेडेड. मेक द फीट. एंड दिस विल अगेन बी शेडेड. When you do it using paints, आप इसमें बिल्कुल
एक्रेलिक कलर्स, पोस्टर कलर्स, अगर आप पेपर पे कर रहे हैं. व्हेन वी विल सी द एप्लीकेशन पार्ट, यू कैन डू इट एनीवेयर एंड एवरीवेयर, मेक अ लॉट ऑफ थिंग्स यूजिंग दिस आर्ट. सो आपको सिर्फ मीडियम के अकॉर्डिंग अपनी चीजों का यूज करना है. द बेसिक थिंग विल रिमेन सेम, टेक्निक्स विल बी द सेम. एंड इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट कि बिल्कुल इस तरह से क्रॉस करे, थोड़ा सा यहाँ पे गैप ज्यादा कम भी हो सकता है. सो इट्स अप टू यू. सो आई हैव शेडेड दिस पार्ट. लेट्स मेक एन ओल्ड मैन नाउ. अब ओल्ड मैन को डिपिक्ट करने के लिए आप देख सकते हैं कि हमने इसको थोड़ा सा बेंड बनाया है, तो इससे आपको ये डिपिक्शन क्लियर हो जाता है. आई विल ट्राई टू मेक इट अ लिटिल स्मॉल बिकॉज आई विल बी ऑल्सो शेडिंग इट. तो इसको इस तरीके से कर्व कर देंगे हम. एंड आफ्टर द कर्व ओवर हियर ये नीचे से स्ट्रेट आना चाहिए. जितने जॉइंट्स हैं उन पे हम डॉट्स लगाएंगे. देन फॉर द हैंड्स ये पीछे से हैंड आता हुआ हम दिखा रहे हैं. एंड हाथ में हम एक स्टिक दे रहे हैं. बिकॉज ओल्ड मैन शो किया है तो इट शुड हैव अ स्टिक और समथिंग फॉर इजी डिपिक्शन. एंड द फेस, अब अगर ओल्ड मैन है तो आप ये सिंपल फेस बनाएंगे. अगर आप ओल्ड वुमेन या लेडी बनाएंगे तो आप इस पे बन लगा सकते हैं, तो इट विल बिकम अ लेडी. एंड अगेन वी विल बी शेडिंग दिस पार्ट. मैक्सिमम इज दैट यू नीड टू हैव प्रैक्टिस ऑफ शेडिंग एंड डू इट क्विकली. ऑन पेज वी विल बी यूजिंग स्केच पेन्स, यू कैन यूज क्रेयॉन्स and otherwise you will be using paints with brush. Again following the simple technique of shading, that's going to be one direction that will make it look more even. So these are very basic whirly figures or whirly designs. You need to practice them.